गाइस आप लोग देख पा रहे हमारा सामने जो एलईडी बल्ब लगा हुआ है, जो यहाँ से हमने 6 फीट किया यहाँ पर, तो नीचे और 2 फीट किया यहाँ पर एक और यहाँ पर और एक, दोनों नीचे 2 फीट किया और ऊपर सारे के सारे फिट किया। तो आप लोग अभी देख सकते हो हमने इसको कैसे फिट किया। तो गाइस हमने यहाँ पर जो प्लस और माइनस बल्ब होते, इन दोनों को प्लस माइनस वायर को झुक करके सारे के सारे ऐसे झुक करते करते हम लोगों ने ऐसा करके यहाँ तक जो आके यहाँ पर लगाया। यहाँ से हमारा जो 12 वोल्ट का इन्वर्टर है, यह इससे हमने स्टार्ट किया। तो अभी हमने इसको लगाने के बाद ऊपर बल्ब एलईडी बल्ब जलेगा, तो देखते हमारा जो बल्ब कैसे ऑन हुआ। तो यहाँ पर ऑन हुआ 2 और ऊपर का जो बल्ब वो कलरिंग बल्ब है। तो आप लोग देख पा रहे हमारा कितना अच्छे से हमने इसको लगाया, क्योंकि ऊपर का जो बल्ब है वो खूबसूरत दिखाई देता है और दोनों का जो वाइट कलर देता है। तो ठीक है, हमारा जो काम स्टार्ट किया वो सक्सेस हो गया।